Hello friends, welcome to Bankers Platform. Today we will discuss memory recall questions of bank promotion exam. So friends, please like this video and share this video with your friends who are preparing for bank promotion exam and subscribe to our channel if you have not subscribed. So before starting friends, please write 1 to 20 counting on your notebook and give the answers of the questions yourself and check your preparation level and share your score in the comment section. Please also make notes of these important memory recall questions for your future reference. So let's start friends with our first question. First question is, what is the relationship between banker, customer in case of collection of check? So our options are agent, principal, principal, agent, creditor, debtor, debtor, creditor. So let's see what is the right answer. The right answer is A, that is agent, principal. So friends, जब भी जो कस्टमर है वो अगर हमें चेक दे रहा है कलेक्शन के लिए, इन दैट केस बैंक एक्ट एज ए एजेंट और जो कस्टमर है वो प्रिंसिपल है. लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ कंपनसेशन गिवन बाय बैंकिंग ओम्बड्समैन? तो फ्रेंड्स, बैंकिंग ओम्बड्समैन, यू ऑल नो, बैंकिंग ओम्बड्समैन में जो है जितने भी ग्रीवेंसीज हैं कस्टमर्स के बैंक से रिलेटेड, दैट आर सॉल्व. तो कितने तक का मैक्सिमम कंपनसेशन जो है बैंकिंग ओम्बड्समैन दे सकता है? अवर ऑप्शंस आर 10 लाख रुपीज, 20 लाख, 25 लाख रुपीज, नन ऑफ द अबव. सो लेट्स सी व्हाट इज द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज बी, दैट इज 20 लाख रुपीज. सो लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3. व्हाट इज द टेनर ऑफ SCSS स्कीम? सो SCSS स्कीम इज सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम. सो लेट्स सी व्हाट आर द ऑप्शंस. हेयर यू हैव टू टेल कि कितने टेनर के लिए जो SCSS स्कीम जो है अवेलेबल है. अवर ऑप्शंस आर 5 ईयर्स, 10 ईयर्स, 15 ईयर्स, नन ऑफ द अबव. सो लेट्स सी व्हाट इज द राइट आंसर, द राइट आंसर इज ए, दैट इज 5 ईयर्स. तो 5 साल के लिए हम SCSS स्कीम ओपन करते हैं. लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4. इन हाउ मैनी डेज हाउसिंग लोन डॉक्यूमेंट्स इज टू बी रिलीज? सो फ्रेंड्स, अगर हमने किसी हाउसिंग लोन को क्लोज कर दिया है तो कितने दिनों के अंदर हमें उस हाउसिंग लोन के डॉक्यूमेंट्स को रिलीज करना है? अवर ऑप्शंस आर विद इन 5 डेज फ्रॉम द क्लोज ऑफ अकाउंट, विद इन 10 डेज फ्रॉम द क्लोज ऑफ अकाउंट, विद इन 15 डेज फ्रॉम द क्लोज ऑफ अकाउंट, विद इन 30 डे फ्रॉम द क्लोज ऑफ अकाउंट. लेट्स सी व्हाट इज द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज सी, दैट इज विद इन 15 डेज फ्रॉम द क्लोज ऑफ द अकाउंट. तो 15 दिनों के अंदर हमें जो डॉक्यूमेंट्स हैं हाउसिंग लोन के वो रिलीज करने हैं अकाउंट क्लोजर के बाद. लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5. मिनिमम सर्विस पीरियड रिक्वायर्ड फॉर पर्सनल लोन एलिजिबिलिटी फॉर स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय. तो यहाँ पे आपको बताना है कि मिनिमम जो है सर्विस कितने दिनों की होनी चाहिए अगर हम किसी भी स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय को पर्सनल लोन देते हैं. और ऑप्शंस आर एटलीस्ट 2 ईयर, एटलीस्ट 3 ईयर, एटलीस्ट 1 ईयर, none of these. Let's see what is the right answer, and the right answer is C, that is at least 1 year. So at least jo hai hamara 1 saal ka jo hai service mein hona chahiye applicant in state government employee ki case mein agar wo personal loan na chahte hain. Let's see our next question, question number 6. What is the minimum CIBIL score for pre-approved loan? So friends, you know that in case of housing loan and in some personal loan also we provide pre-approved loan. तो pre-approved loan में minimum कितने का CIBIL score होना चाहिए? Our options are 600, 700, 750, 800. Let's see what is the right answer, and the right answer is C, that is 750. So 750 minimum CIBIL score होना चाहिए अगर हम किसी को भी pre-approved loan provide कर रहे हैं. Let's see our next question, question number 7. Which of the following utility bills as OVD, official valid document, as address proof as per new KYC guideline? So friends, as per the new KYC guideline, अगर हम utility ले रहे हैं as a address proof, utility bill, तो वो कितना पुराना होना चाहिए? Our options are older than 2 months, not older than 2 months, 3 months or more, not older than 3 months. Let's see what is the right answer, and the right answer is B, that is not older than 2 months. So 2 महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए वो utility bill. So then only we can consider that bill, that utility bill as address proof. So let's see our next question, question number 8. What is the housing loan
and project cost under priority sector for an area where population exceed 10 lakh. So friends, यहाँ आपको बताना कि 10 लाख से ज़्यादा जिस एरिया की पॉपुलेशन है तो वहाँ पे हम कितने तक का लोन देंगे, कितने तक का हाउसिंग लोन देंगे और उसकी प्रोजेक्ट कॉस्ट कितनी होगी, दैट विल कम अंडर प्रायोरिटी सेक्टर. सो आर ऑप्शंस आर 10 लाख फॉर हाउसिंग लोन, 15 लाख प्रोजेक्ट कॉस्ट, 35 लाख हाउसिंग लोन एंड 45 लाख रुपीज प्रोजेक्ट कॉस्ट, 25 लाख रुपीज हाउसिंग लोन, 30 लाख रुपीज प्रोजेक्ट कॉस्ट, 15 lakh rupees housing loan, 25 lakh rupees project cost. Let's see what is the right answer. The right answer is B, that is 35 lakh rupees housing loan and 45 lakh rupees project cost should be there. So the population exceed 10 lakh. So wherever the population exceed 10 lakh, that area is considered as metro area. So as per priority sector guideline, so that is the limit 35 lakh rupees for housing loan and 45 lakh rupees for project cost. Let's see our next question, question number 9. So beneficial owners in case of partnership firm. So friends, यहाँ पे आपको बताना है कि beneficial owners जो है partnership firm में कब होंगे. Means if somebody is a partner in a partnership firm, so when we will consider that person as a beneficial owner. So how much he should have the share. So options are more than 20% in capital profit, 10% in capital profit, more than 15% in capital profit, more than 12% in capital profit. So let's see what is the right answer. The right answer is C, that is more than 50% in capital profit. So agar kisi bhi partnership firm mein any person is there jiski 15% se zyada capital profit mein ownership hai, that person will be a beneficial owner in the partnership firm. So this is a very important topic, because what happens that in our banks, we open the account, but there is nothing is mentioned about beneficial owner. So RBI has issued the guideline last year that in all the accounts like private limited, partnership firm and individual accounts also, there should be a beneficial owner prescribed. So for that, some guidelines are there. So let's see some of the guidelines. So friends, beneficial owner. Where the customer is a company, अगर company है customer, so the beneficial owner is the natural person who, whether acting alone or together or through one or more juridical person, has or have a controlling ownership interest or who exercise controlling through other means. तो company के case में friends, first जो है controlling ownership interest means ownership of or entitlement to more than 25% of the share और कैपिटल और प्रॉफिट. तो अगर फ्रेंड्स कंपनी है तो कंपनी के केस में 25% से ज़्यादा अगर किसी का शेयर है या उसका कैपिटल है या उसका प्रॉफिट में उसकी हिस्सेदारी है, देन वी विल कंसीडर दैट पर्सन एज अ बेनिफिशियल ओनर ऑफ दैट कंपनी. ओके, सो कंट्रोल शैल इंक्लूड द राइट टू अपॉइंट मेजॉरिटी ऑफ द डायरेक्टर और टू कंट्रोल द मैनेजमेंट और पॉलिसी डिसीजंस इंक्लूडिंग बाई वर्च्यू ऑफ देयर शेयर होल्डिंग और मैनेजमेंट राइट्स और शेयर होल्डर्स अरेंजमेंट और वोटिंग एग्रीमेंट. सो लेट्स सी अवर नेक्स्ट पार्ट, दैट इज वेयर द कस्टमर इज अ पार्टनरशिप फर्म. जैसा कि फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चन में भी था, वेन द कस्टमर इज अ पार्टनरशिप फर्म द बेनिफिशियल ऑनर इज द नेचुरल पर्सन हु वेदर एक्टिंग अलोन और टूगेदर और थ्रू वन और मोर जुडिशियल पर्सन हैज और हैव ऑनरशिप ऑफ और एंटाइटलमेंट टू मोर देन 15% ऑफ कैपिटल और प्रॉफिट ऑफ द पार्टनरशिप. तो जहां पे भी 15% का उसका कैपिटल है या प्रॉफिट है में उसकी हिस्सेदारी है, ऑनरशिप है, देन वी विल कंसीडर दैट पर्सन एज अ बेनिफिशियल ऑनर. एंड हियर वी विल सी वेदर द कस्टमर इज एन अनइनकॉर्पोरेटिव एसोसिएशन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल. इस केस में फ्रेंड्स 15% एंटाइटलमेंट टू मोर देन 15% ऑफ द प्रॉपर्टी और कैपिटल और प्रॉफिट ऑफ द Incorporated association or body of association. तो यहाँ पे जो है 15% ownership होनी चाहिए. And last is D part, that is where the customer is a trust. तो trust के case में भी 15% or more interest in the trust होना चाहिए. So friends, this is some points related to beneficial ownership. Let's see our next question, question number 10. What is the maximum limit of Laghu Udyami card? Our options are 15 lakh, 10 lakh, 8 lakh, 7 lakh. Let's see what is the right answer. And the right answer is 10 lakh rupees.
तो जो लघु उद्यमी कार्ड है फ्रेंड्स, उसकी जो मैक्सिमम लिमिट है वो 10 लाख रुपए है। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। व्हाट इज द प्रीमियम ऑफ प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना? तो फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में कितने का प्रीमियम होना चाहिए? अवर ऑप्शन आर 12 रुपीज पर ईयर, 24 रुपीज ईयरली, 118 रुपीज ईयरली, 330 रुपीज ईयरली। लेट्स सी द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज ए, दैट इज 12 रुपीज ईयरली। तो जो फ्रेंड्स प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, दैट प्रीमियम इज 12 रुपीज ईयरली। एंड फ्रेंड्स विद दिस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा, अदर इज प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, एंड इन दैट केस द प्रीमियम इज 330 ईयरली। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। What is the maximum loan repayment period for PMAY loan scheme? तो फ्रेंड्स PMAY यू ऑल नो, प्रधानमंत्री आवास योजना। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना में मैक्सिमम लोन का रीपेमेंट कितना होना चाहिए? अवर ऑप्शन आर 20 ईयर्स, 10 ईयर्स, 5 ईयर्स, 8 ईयर्स। सो लेट्स सी द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज ए, दैट इज 20 ईयर्स। तो 20 साल तक का जो है मैक्सिमम लोन रीपेमेंट पीरियड जो है वो PMAY स्कीम में होता है। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। व्हाट इज द एंट्री एज लिमिट फॉर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना स्कीम? सो अवर ऑप्शंस आर 18 to 50 ईयर्स, 18 to 60 ईयर्स, 18 to 65 ईयर्स, 18 to 80 ईयर्स। लेट्स सी व्हाट इज द राइट आंसर, द राइट आंसर इज ए, दैट इज 18 to 50 ईयर्स। तो 18 ईयर्स से 50 ईयर्स तक के जो लोग हैं वो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना स्कीम में एंट्री ले सकते हैं, एंड इट कैन बी रेन्यूड अप टू 55 ईयर्स ऑफ द एज। तो 55 ईयर्स ऑफ द एज तक के लिए ये रिन्यू हो सकता है। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। व्हाट इज द लिमिटेशन पीरियड फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ कोर्ट डिक्री? तो कोर्ट की जो डिक्री है फ्रेंड्स, उसमें आपको बताना है कि लिमिटेशन पीरियड कितना होता है। अवर ऑप्शंस आर 10 ईयर्स, 12 ईयर्स, 15 ईयर्स, 20 ईयर्स। लेट्स सी द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज बी, दैट इज 12 ईयर्स। तो 12 साल तक का जो है लिमिटेशन पीरियड है हमारे फॉर द एग्जीक्यूशन ऑफ कोर्ट डिक्री। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। FIR शुड बी मैंडेटरी व्हेन फाउंड हाउ मैनी काउंटरफीट नोट्स इन अ सिंगल डिपॉजिट? तो फ्रेंड्स सिंगल डिपॉजिट में कितने तक के अगर नोट्स होंगे तो FIR जो है वो मैंडेटरी है। अवर ऑप्शंस आर 2 नोट्स, 4 नोट्स, एनी नंबर ऑफ नोट्स अबव 4 नोट्स। एंड ऑलरेडी फ्रेंड्स हियर above 4 notes is given, so you have already seen the answer. So let's see our next question, question number 16. So here you have understood that agar hamare paas friends 4 se zyada note agar hame single deposit mein milte hain, that is counterfeit notes, so then we have to mandatory, it is mandatory that bank should file the FIR. Let's see our next question, question number 16. 16 is DCC, District Consultative Committee meetings should be convened by the lead banks at dash interval. तो जो lead bank है friends, every state has a different lead bank. तो lead bank जो है वो DCC meeting conduct करवाता है. तो कितने interval में this meeting should be conducted? Our options are monthly, half yearly, quarterly, yearly. Let's see the right answer. The right answer is C, that is quarterly. तो क्वार्टरली जो है हमें क्वार्टरली जो है लीड बैंक को डीसीसी मीटिंग्स जो है वो कंडक्ट करवानी होती है। लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। एसएलआर इज डिफाइंड इन विच एक्ट? तो एसएलआर जो है वो किस एक्ट में डिफाइंड है? 26 ऑफ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, 24 ऑफ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, 24 ऑफ आरबीआई एक्ट, 26 ऑफ आरबीआई एक्ट। लेट्स सी द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज बी, दैट इज 24, सेक्शन 24 ऑफ आरबीआई एक्ट, सॉरी सेक्शन 24 ऑफ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। तो जो एसएलआर है वो सेक्शन 24 ऑफ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में डिफाइंड है। नेक्स्ट अवर क्वेश्चन इज 18th। अनक्लेम्ड डिपॉजिट इज टू बी ट्रांसफर टू डेफ विच अकाउंट इज नॉट ऑपरेटेड फॉर लास्ट डैश ईयर्स? तो कितने सालों से अगर कोई ऑपरेशन नहीं है अकाउंट में तो हम उसे डेफ में ट्रांसफर कर देते हैं उस अनक्लेम डिपॉजिट को। अवर ऑप्शंस आर 5 ईयर्स, 8 ईयर्स, 6 ईयर्स, 10 ईयर्स। लेट्स सी द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज डी, दैट इज 10 ईयर्स।
10 साल के लिए फ्रेंड्स, 10 साल के लिए अगर किसी भी अकाउंट में ऑपरेशन नहीं है एंड दैट इज ए अनक्लेम डिपॉजिट, सो दैट मनी विल बी ट्रांसफर टू द डेफ अकाउंट, दैट इज डिपॉजिटर एजुकेशन अवेयरनेस फंड. दिस फंड इज होल्डेड बाय आरबीआई. लेट्स सी अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19. एसटीआर सस्पिशियस ट्रांजेक्शन रिपोर्ट इज टू बी सबमिटेड विद इन डैश विद इन हाउ मेनी डेज. अवर ऑप्शन आर विद इन 3 डेज फ्रॉम द suspicious confirmed, within 5 days, within 7 days, within 15 days. Let's see the right answer, and the right answer is within 7 days. तो 7 दिन के अंदर हमें जो है suspicious transaction की जो report है वो submit करनी है if it is found suspicious. So friend, STR, S for suspicious and S for 7. By this trick you can remember this, that S for suspicious and S for 7. So 7 and suspicious. In this way, you can remember this. And this question is many time asked in the bank promotion exam. So you should be very thorough with this so that you will never forget this. Let's see our next question, question number 20. And this is the last question of the day. What is the subsidy given to general category in urban area under PMEGP? PMEGP is Prime Minister Employment Generation Program. So यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बताना है कि कितनी कितने परसेंट सब्सिडी जो है वो जनरल कैटेगरी को मिलती है अर्बन एरिया में. अवर ऑप्शन आर 15%, 25%, 35%, 50%. लेट्स सी व्हाट इज द राइट आंसर, एंड द राइट आंसर इज ए, दैट इज 15%. तो 15% की जो सब्सिडी है वो जनरल कैटेगरी को अर्बन एरिया में मिलती है. लेट्स सी सम पॉइंट्स फ्रेंड्स रिलेटेड टू PMEGP. सो PMEGP इज प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम. सो इसमें मैक्सिमम प्रोजेक्ट कॉस्ट कितनी है फ्रेंड्स, दैट इज रुपीज 25 लाख फॉर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एंड 10 लाख फॉर सर्विस यूनिट. और इसमें जो बेनिफिशरीज हैं वो कौन हो सकते हैं, दैट आर एंटरप्रेन्योर, इंस्टीट्यूशंस, कोऑपरेटिव सोसाइटी, सेल्फ हेल्प ग्रुप एंड ट्रस्ट. और यहाँ पे EDP ट्रेनिंग इज देयर, दैट इज मिनिमम 10 वर्किंग डेज विद प्रोजेक्ट कॉस्ट रुपीज 5 लाख और मोर. किसी का भी अगर प्रोजेक्ट 5 लाख से ज्यादा का है देन दैट पर्सन हैज टू गो फॉर EDP ट्रेनिंग. And friends, here age criteria, minimum age should be 18 years and government subsidy is there on the project. So here two categories are there, one is rural and one is urban. So in urban, in rural, 25% subsidy is given to general category and 35% subsidy is given to the SC, ST and OBC category. Okay. And in urban, 15% general category and 25% for SC, ST and OBC in urban. So these are the subsidy program which is given by the government. And for applying there for PMEGP, we have to apply online at www.kvic.org.in. And locking period of government subsidy is minimum 3 years. So this is some points related to PMEGP. So friends, this is the set of 20 questions. And thank you friends. Thanks for watching. I hope so you are benefited from these 20 questions. So if you're benefited, so please like this video and share this video with your friends who are preparing for a bank promotion exam, and subscribe to our channel, and also go through our playlist where we have discussed more than 600 questions. So thank you friends, have a nice day.